आज हम आए हुए हैं मैंगो और लीची के फार्म में। मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं कि कुछ फार्म वर्कर्स हैं और ये ट्रीज में से उतार के उनको सेपरेट करेंगे और फिर इनको ये सेल करेंगे। और गाइस ये रहे हैं मैंगोज और ये पता नहीं क्या है, इतना हैवी है और ये। और गाइस ये है अमरूद का बाग। अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं आप सब। तो आज हम आ गए हैं एक न्यू व्लॉग के साथ। तो आज हम आए हुए हैं मैंगो और लीची के फार्म में और इधर है मैंगोज। इधर ट्री आपको नज़र नहीं आ रहा होगा लेकिन इधर कुछ मैंगोज हैं और मेरे पीछे अगर आप लोग देखेंगे तो उधर लीची लगी हुई है जो कि बहुत टेस्टी लग रही है। और मैंगोज लेकिन अभी थोड़े से कच्चे हैं। ये ग्रीन ग्रीन वाले हैं, अभी येलो नहीं है। और लेकिन मेरे पीछे लीची बहुत अच्छी अच्छी हैं। तो आज का व्लॉग इस चीज़ पे है तो हम आपको दिखाएंगे कि इधर क्या क्या है। तो मैं वैसे आ रही थी यहाँ पे मैंगोज वगैरह लेने के लिए और मैंने सोचा कि आप लोगों को क्यों नहीं हम लेके आ रहे, तो हम आप लोगों को भी लेके आ गए। गाइस इधर इन्होंने एक वाटर सिस्टम बनाया हुआ है। इस तरीके से अपने ट्रीज को वाटर देते हैं। तो और भी हम फ्रूट्स एक्सप्लोर करते हैं, तो आ जाएं। तो गाइस मेरे पीछे आप लोग देख सकते हैं कि कुछ फार्म वर्कर्स हैं और ये ट्रीज में से उतार के उनको सेपरेट करेंगे और फिर इनको ये सेल करेंगे। और इधर और भी फ्रूट्स हैं तो वो भी देखते हैं। तो गाइस जिन्होंने बेबी काऊ भी रखा है बहुत क्यूट है। तो गाइस इधर बहुत रेड लीचीज और बहुत टेस्टी लग रही हैं। और गाइस अगर आप लोग मार्केट वगैरह में जाते हैं ना और आप लोग देखते हैं कि उन्होंने रेड लीचीज होती है, वो उन्होंने कलर किया होता है, लेकिन गाइस ये बिल्कुल फ्रेश है, ट्रीज पे लगी हुई है। जैसे आप लोग देख सकते हैं। तो मैं आपको एक ट्राई भी करके दिखाती हूँ और मैं बताऊँगी कि कैसी है। एंड आई एम वेरी ऑनेस्ट, मैं झूठ नहीं बोलती। तो इससे टेस्ट करते हैं। उन्होंने सीढ़ी रखी हुई है ऊपर चढ़ने के लिए ताकि हम तोड़ पाए, लेकिन मैं तो इस पे बिल्कुल भी नहीं चढ़ने लगी। तो मैं अंकल को कहूँगी कि मुझे उतार दें। बाल टूट के ये मैं उतार लूंगी। गैस तो मेरी मम्मा ने मुझे उतार के दिया। और बहुत मीठी और बहुत मज़े किया। गाइस ये बहुत मीठी और बहुत मज़े किया। बहुत दूसरी भी है। तो जामा है मान लीजिए केंद्र ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਲੈ ਤਾਂ ਉਹ ਹੀ ਬੜਾ ये और गाइस इधर गोट्स भी हैं, हमें भी अभी नजर आया। बहुत प्यारे प्यारे हैं। आराम
और गाइस ये रहे हैं मैंगोज। Can I wash my face? What? Water? I don't. I'm gonna pump or wash. Can you please pump so I can wash? तो गाइस हमने लीचियाँ भी ले रही हैं और हमने मैंगोज भी ले लें। Tell me you're no good. I'm brushing away to you, the weight of you, of my shoulders. Done with my cigarette, and when all the smoke is clear, I'm brushing away to you, the weight of you, the weight of you. Don't need an old man. तो गाइस अब हम आ गए हैं फार्म हाउस पे। Getting better. You had to go back where you came from. Now you're bitter. Out of sight, out of mind for real. Yeah, I wouldn't wanna be you for real. Better if you don't get it from me. I'm out of it. I'm out of it. तो गाइस इधर बनाना के ट्रीज भी हैं और बहुत लश ग्रीन है इनका गार्डन और बहुत प्यारा है। मुझे बहुत अच्छा लग रहा है इधर आके। गाइस इधर भी हट और इधर भी हट्स हैं कुछ। तो गाइस ये मेरी फेवरेट चीज़ जो है ना इधर अभी तक जब मैंने एक्सप्लोर किया, ये पार्क है। उधर भी बना है, इधर भी बना है, ये बड़े मज़े का है। और इधर भी एक ब्रिज था जिसके ऊपर मैं अभी खड़ी हुई थी और इधर भी एक ब्रिज है। गाइस इधर बहुत प्यारा सेटिंग एरिया है और ये बहुत अच्छा है और बहुत प्यारा लग रहा है। तो गाइस ये बहुत ज़बरदस्त बनाना का चीज़ है और इतने ज़्यादा बनाना है और ये पता नहीं क्या है, इतना हैवी है और ये बहुत ब्यूटीफुल लग रहा है। लेकिन एक टिप्पल है। बहुत ज्यादा अमरूद के दरख्त हैं। पानी ठंडा बहुत मजा करते हैं। और फिर ये पानी वो वाटरफॉल से जहाँ से आते हैं। और गाइस ये है अमरूद का बाग। बहुत ज़्यादा अमरूद इस दरख्त पे लगे हुए हैं और बहुत बड़ा भी है। ये था आज का व्लॉग। मिलेंगे नेक्स्ट व्लॉग में। अभी के लिए अल्लाह हाफिज।